अगर आप भी एक साइक्लिस्ट हो तो आपको इस टूल का नाम मालूम ही होगा। इसको हम लोग क्रैंकसेट रिमूविंग टूल बोलते हैं। ये आपके क्रैंकसेट को रिपेयर करने में हेल्प करता है। इसका जो ये वाला पार्ट है ये जा कर के आपके क्रैंकसेट के इस वाले एरिया में इंस्टॉल हो जाता है। हाँ, एक रिंच हम यहाँ लगाते हैं, दूसरा रिंच यहाँ लगा के इस वाले पोर्शन को टाइट करते हैं, इसको स्टैंड स्टिल रख के, और इसको टाइट करते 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 क्या होता है कि इधर से क्रैंकसेट बाहर आ जाता है। इस टूल के बिना आप